अस्सलामुअलैकुम, अस्मा किचन में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरे किचन में बहुत ही मज़ेदार किस्म की रेसिपी रेडी हो रही है। इफ्तारी होने वाली है, 4 बजे का टाइम है। मैंने सोचा आज मैं आपके साथ पालक की रेसिपी शेयर करूं जो कि बहुत ही टेस्टी और यमी लगती है। उसके पकौड़े आज पालक के हम रेडी करने वाले हैं। मैंने पालक ले ली है, तकरीबन ये 15-20 रुपए की पालक ली है और इस तरीके की मैं पालक लेके आई हूँ। जिस तरह ये पत्ते छोटे छोटे से हैं, इस तरीके की पालक लेनी है हमने और बहुत ही मज़ेदार किस्म के आज पकौड़े बनाएंगे, टेस्टी और यमी। इसमें जो गंदे पत्ते हैं वो सारे मैं निकाल दूंगी और जो पालक के साफ साफ पत्ते हैं इस तरीके से मैंने पालक को कटिंग करके रख लेना है। सारे पत्ते हम निकाल लेंगे अच्छे से, जो गंदे हैं वो हम निकाल के बाहर फेंक देंगे। इससे पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे प्यारे बहन भाई, मेरे फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल देखने वाले जिन्होंने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और मेरे व्यूज़ देख रहे हैं कि सब्सक्राइब करें कि ना करें, तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक के बटन को ऑन कर लें, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया। ये सारे गंदे जो पत्ते हैं वो हम निकाल लेंगे और एक जैसे पत्ते हम कटिंग कर लेंगे। पालक के बहुत तरह के खाए होंगे, मगर ये वाले जो पकौड़े आप खाएंगे ना तो यकीन जाने आप कहेंगे रोज़ाना दस्तरखान पे ये वाले पकौड़े हों। ना तो ये घी ज़्यादा लगता है, ना ऑयल ज़्यादा जस्ट करते हैं और इतने टेस्टी, इतने क्रिस्पी बनते हैं कि दिल करता है कि इस तरीके के पालक के पकौड़े बार बार बना के खाएँ। कि देखें पत्ते मैंने सारे जो साफ साफ से थे वो मैंने इक्वल जो पत्ते थे एक जैसे वो मैंने तोड़ लिए, इस तरीके से कटिंग कर लिए। धो लिया, पत्ते हमें जो मिट्टी थी सारी उतार ली, साफ़ कर लिए पालक के पत्ते और बेसन ले लिया। तकरीबन मैंने आधा पाव के करीब बेसन लिया ये मैंने और इसको छान लिया। चिली फ्लेक्स लेंगे हम 2 चुटकियों के बराबर, वो भी डाल देंगे इसमें। ज़ीरा लेंगे 2 चुटकियों के बराबर, वो भी डाल देंगे इसमें। नमक लेंगे 1/2 टीस्पून, वो भी डाल देंगे इसमें। आगे कर लेंगे इसको और इसको मिक्स करेंगे बेसन घोल लेना ताकि अच्छा सा बेसन बन जाए और ज़्यादा ना गाढ़ा लेना है बेसन, ना पतला करना है। ठीक है, बिल्कुल इक्वल रखेंगे बेसन कि हम चम्मच के साथ इसको इस तरीके से करें तो ये इस तरह गिरे, फिर ये पालक पे अच्छे से चिपक भी जाएगा और पालक के पकौड़े मज़ेदार भी बनेंगे। ये देखें, बस इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया। ये पालक को हमने इस तरीके से हाथ से लगाना है और ऐसे झाड़ लेना है अच्छे से। ये झाड़ लिया और ऑयल में डालना है और इस तरीके से हमने पालक को डालते रहेंगे। एक एक पत्ते पे हमने बेसन लगाना है और इस तरीके से डालना है। ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और बनाइएगा, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिएगा। बहुत ही मज़े की बनती है रोज़ों में। पकौड़ों को हमने उलट पुलट करना है, एक साइड से हो जाएंगे तो हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। कर दिया, और बाकी के भी हम इस तरीके से ही डालेंगे। हो गए हैं, इसको डिश आउट करते हैं। टेस्टी टेस्टी से यमी यमी से हमारे पालक वाले पकौड़े रेडी हो गए और ये देखें इतने क्रिस्पी। ये देखें, आवाज़ आ रही है आपको? ये देखें बहुत ही टेस्टी बनके रेडी होते हैं। साथ ये मैंने होममेड केचप रखी है जो मैंने आपको बनाने का तरीका दिया हुआ है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत ही टेस्टी और यमी ये बनती है, केचप भी और पकौड़े भी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है, मेरा चैनल अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स देर किस बात की, जल्दी जल्दी से आए, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।